मामा एंड बेबी जंक्शन। आज के इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ बच्चों में खांसी के घरेलू उपचार। बदलते मौसम की वजह से छोटे बच्चों को खांसी जुकाम होना आम बात है, लेकिन ये दिक्कत बच्चों को परेशान बहुत करती है और उनकी दिक्कत देखकर पेरेंट्स भी काफ़ी परेशान होने लगते हैं। एक और खांसी जुकाम जैसी दिक्कत के लिए पेरेंट्स बच्चे को लेकर डॉक्टर के पास जाना नहीं चाहते, तो वहीं बच्चे को अंग्रेजी दवा खिलाने से भी परहेज करते हैं। ऐसे में बच्चों को इस दिक्कत से बचाने का सबसे अच्छा तरीका घरेलू उपायों को अपनाना है। तो आइए आज हम आपको छोटे बच्चों की खांसी जुकाम को दूर करने के लिए कुछ घरेलू तरीके बताते हैं। पहला है हल्दी दूध। सर्दी जुकाम से निजात दिलाने के लिए बच्चे को दूध में हल्दी मिलाकर पिलाएं। इसके लिए दूध में हल्दी डालकर गर्म कर लें और गुनगुना रह जाने पर बच्चे को पिलाएं। अगर इसके लिए कच्ची हल्दी का इस्तेमाल करेंगे तो और भी बेहतर होगा। अगला है अजवाइन का पानी। सर्दी जुकाम से राहत देने के लिए छोटे बच्चे को 2-4 चम्मच अजवाइन का पानी पिलाते रहें। इसके लिए एक बड़े चम्मच अजवाइन को 1 गिलास पानी में अच्छी तरह से पका लें। जब पानी आधा रह जाए तो इसको थोड़ी थोड़ी देर में दिन में 3-4 बार बच्चे को पिलाते रहें। अगर बच्चा बड़ा है तो छोटा आधा कप अजवाइन का पानी पिला सकते हैं। इससे परेशानी से राहत मिलेगी। अगला है काढ़ा। बच्चे को दिन में कम से कम 2 बार काढ़ा जरूर पिलाएं। अगर बच्चा छोटा है तो 1-2 चम्मच काढ़ा पीने के लिए दे सकते हैं। बच्चा अगर बड़ा है तो छोटा आधा कप काढ़ा पिला सकते हैं। इसके लिए आप बाजार से किसी अच्छी कंपनी का काढ़ा खरीद कर लाएं। अगर संभव नहीं है तो आप घर पर भी तुलसी, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और अदरक का काढ़ा बना सकते हैं। चलिए देखते हैं अगला। और अगला है शहद। छोटे बच्चों के लिए शहद खांसी की दवा का काम करता है। ये बलगम और कफ को पतला कर बाहर निकाल देता है। आप 1 साल से अधिक उम्र के बच्चे को खांसी से निजात पाने के लिए 1 चम्मच शहद रोज खिलाएं। शहद एलर्जी रोकने वाली दवाओं से बेहतर साबित होगा। ये खांसी को गंभीर रूप लेने से रोकता है और बेहतर नींद लाने में मदद भी करता है। चलिए देखते हैं अगला। स्टीम दिलाएं। अगर आपका बच्चा खांसी से परेशान है तो उसे कम से कम दिन में 1 बार स्टीम जरूर दिलाएं। अगर सोने से पहले स्टीम दिलाएंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। इससे गले में जमा बलगम साफ होगा और शिशु को काफी ज्यादा आराम भी मिलेगा। अगला है पानी। खांसी होने पर शिशु को अधिक मात्रा में तरल पदार्थ दें। सूप या नींबू मिलाकर गुनगुना पानी पीने से बलगम साफ होने में मदद मिल सकती है और गले में खराश का इलाज भी होता है। इसके अलावा दिन भर में बच्चे को पानी भी अधिक से अधिक पिलाएं। इससे बच्चे के गले में नमी बनी रहती है और साथ ही साथ गले से बलगम निकालने में भी मदद मिलती है। तो ये थे खांसी को दूर करने के लिए कुछ घरेलू उपाय। पर बात आती है डॉक्टर को कब दिखाएं। घरेलू नुस्खों की मदद से आप शिशु में खांसी का इलाज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको निम्न लक्षण नजर आ रहे हैं तो तुरंत बाल रोग चिकित्सक यानी कि पीडियाट्रिशियन को कांटेक्ट करें, उनको दिखाएं। चलिए देखते हैं पहला लक्षण। पहला है लगातार खांसी होना। अगर बच्चे को खांसी है और वो लगातार खांस रहा है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। दूसरा है खांसी न आने पर सांस लेने में दिक्कत। अगर बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो बिना किसी रुकावट के डॉक्टर को तुरंत दिखाएं। तीसरा है हर बार सांस लेने पर पसलियों के बीच की त्वचा खींचना। ये भी एक गंभीर समस्या हो सकती है, तो आपको तुरंत डॉक्टर को कांटेक्ट करना चाहिए। नंबर 4 है सांस लेने के दौरान घरघराहट की आवाज आना।
बच्चे को खांसी है और खांसी के दौरान जब वो सांस लेता है तो उसके साथ साथ घरघराहट की आवाज़ आती है, तो ये एक ज़्यादा समस्या हो सकती है। इसके लिए आप डॉक्टर को ज़रूर कांटेक्ट करें। अगला है खांसने पर होठों या चेहरे का रंग नीला होना। आपने देखा होगा कभी कभी खांसी बहुत पुरानी हो जाती है तो खांसने पर होठों या चेहरे का रंग लाल हो जाता है या फिर नीला होने लगता है, तो ऐसी अवस्था में आपको तुरंत डॉक्टर को कांटेक्ट करना चाहिए। नंबर 6 है सीने में तेज दर्द। जब सीने में तेज दर्द होने लगे खांसते समय तो ये भी बड़ी समस्या हो सकती है। आपको डॉक्टर को जल्द से जल्द दिखाना चाहिए। नंबर 7 है खांसी में खून आना। अगर खांसते समय बच्चे के खांसी में खून आता है तो ये एक बहुत ही गंभीर समस्या हो सकती है। आपको डॉक्टर को तुरंत कांटेक्ट करना चाहिए। नंबर 8 है 104 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक बुखार। अगर खांसी के साथ साथ बच्चे को तेज बुखार भी है तो आपको बिल्कुल देर नहीं करनी चाहिए और डॉक्टर को तुरंत दिखाना चाहिए। अगर शिशु में इनमें से कोई भी लक्षण दिख रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। ये किसी गंभीर स्वास्थ्य समस्या के संकेत हो सकते हैं जिनका समय पर इलाज किया जाना बेहद ज़रूरी है। तो ये थे बच्चों की खांसी की समस्या को दूर करने के कुछ घरेलू उपचार, और साथ ही हमने ये भी देखा कि किस कंडीशन में आपको डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए। आशा करती हूँ कि आप सभी को ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा और पसंद भी आया होगा। अगर हाँ तो आप एक लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और मम्मा और बेबी से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।